नमस्कार दोस्तों। खांसी एक सामान्य बीमारी है, लेकिन कभी कभी महीनों खांसी से हम लोग परेशान रहते हैं। होम्योपैथिक में पुरानी खांसी की अचूक दवा। डॉक्टर वॉर्नगासन इन दवाओं को इस प्रकार दिया करते थे: एकोनाइट, स्पॉन्जिया, हीपरसल्फर। तीनों दवाओं को 200 पोटेंसी में। इन तीनों दवाओं को 200 पोटेंसी में उनके अनुसार यह खांसी की दवा प्रमुख दवा है। इनको देने का क्रम इस प्रकार है: पहले दिन रात्रि खाना खाने के बाद कुल्ला करें। आधा घंटे के बाद एकोनाइट का 200 पोटेंसी में 3 बूंद अपने जीभ के ऊपर ले लें। दूसरे दिन स्पॉन्जिया 200 पोटेंसी में रात को खाना खाने के बाद कुल्ला करें। उसके आधा घंटे के बाद स्पॉन्जिया 200 पावर का 3 बूंद अपने जीभ पे ले लें। तीसरे दिन हीपरसल्फर 200 पोटेंसी में खाना खाने के बाद कुल्ला करें और सोने से पहले 3 बूंद अपने जीभ पे ले लें। चौथे दिन पुनः स्पॉन्जिया 200 पावर में रात्रि में लें। अंतिम 5वें दिन हीपरसल्फर 200 पोटेंसी में प्रयोग करें। इस क्रम व शक्ति से दवा देने पर खांसी प्रायः पूर्ण रूप से समाप्त हो जाती है। ये कई बार देखा गया है कि लोग महीनों महीनों से खांसी से परेशान थे और इन क्रम में इन दवाओं को लेने के बाद पूर्ण रूप से वे ठीक हुए हैं। आप भी इसका प्रयोग करें और इस तरह के पुरानी खांसी से निजात पाएं। धन्यवाद।